all in 3 days workshop on TV News Bulletin. I want to extend my warm welcome to our chief guest, Mr. Satyan Prakash Sir, Director of Institute of Media Studies, Professor Dr. Neeraj Khatri Sir, and all faculty members. Today, we are blessed to have our chief guest, Mr. Satyan Prakash Sir, who is presently associated with News Nation as senior producer. He has also worked with News World India as senior producer. Not only this, he also worked with associate producer in ABP News. It is really a great opportunity for all of us as a person who worked with ETV, ABP, Sahara TV and many more media organization is present here between us. We should organize one exclusive workshop on television news bulletin production, where we learn how to, you know, capture the shots, visuals, how to produce good documentary and the packages, etc., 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 for the television, this thing. So this is very great opportunity for all of you, and we are fortunate enough that a person like Satyan Prakash on 3 days, the white performer of this particular workshop will be to know how far and how to just go for a news bulletin. News bulletin, primarily how it is being formatted. The different media of news, the medium of news, the resources, the eyeballs, how you will catch eyeballs being a news channel. What is the perception, how you develop perception. All these aspects we would like to cover in this particular workshop, 3 days workshop. And with your support and my nourishment, your faculty, we would be in a condition to produce our separate bulletin on the third day of this workshop. Is it okay? Yes, sir. So be prepared for 3 days. We are here to learn each and every aspect of TV journalism, along with inculcating all those theoretical aspects into the practical mood of this TV production. बिना मार्गदर्शन के कोई आगे नहीं बढ़ सकता। अगर आपको एवरेस्ट की चढ़ाई करनी है, तो उससे बेहतर कौन बता पाएगा कि उसमें परेशानियां क्या हैं, जिसने खुद उस पहाड़ को चढ़ा? तो आप ये मान के चलिए कि आपके बीच में वैसे व्यक्ति हैं हमारे पास, जिनके पास ज्ञान का बहुत बड़ा भंडार है, और आप सभी बच्चों को इन्हें देख के आपको लगता है कि आप इस फील्ड में जाएंगे, इस फील्ड में काम करेंगे। सो यहाँ पे आपके सामने पूरा का पूरा पहाड़ बैठे हैं। तो आपको करना क्या है, इनको तंग करना है सवाल पूछ पूछ के, जो ये बताएंगे उसको अच्छे से सीखना है, लिखना है, याद रखना है और अपने आप को भविष्य के लिए तैयार करना है। और दूसरी बात सर ने एक और अपने लेक्चर के दौरान कही कि ये सिर्फ हमारे जो डायरेक्टर सर हैं उनके आग्रह पे यहाँ पे आए हैं, अपना बहुत ही ज़्यादा कीमती समय जो है इन्होंने बच्चों के लिए और हमारे लिए रखा है यहाँ पे। तो मैं आप सबसे ही चाहूँगा कि जो सर ने बात कही है उस बात को आप हमें और हमारी जो फैकल्टी हैं, हमारे सर हैं, हमारा डिपार्टमेंट है, इसकी लाजवाब बच्चों के हाथ में है, तो जितना हो सके उतना सीखना है आपने, जितना हो सके उतनी पार्टिसिपेशन रहनी चाहिए, हम भी आपके साथ रहेंगे, आपके प्रश्न जो हैं लगातार चलते रहने चाहिए, और जितना हो सके सर से आपने सीखना है। क्वेश्चन का जवाब मुझे एग्जैक्ट बताओ, यू हैव ऑप्टेड, मैं यहाँ आया, ठीक है, मेरे आने का पर्पस आपने पूछा, मैं तीन चीज बता दिया, आप ऑप्शन इसका करते हो, ऑप्ट आउट करते हो जर्नलिज्म एज अ करियर, क्यों? अभी तो शुरुआत है ना, तो ये चीज तुम्हें बहुत क्लियर होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि जैसे उसने कहा कि मुझे फोटोग्राफी में आगे बढ़ना है, उसी तरह मैं तुमसे जानना ये चाहता हूं कि whether you want to be a reporter,
You want to be a TV anchor, you want to be a writer, you want to be a blog writer, you want to involve yourself in NGO, you want to be involve yourself as a report writer with an NGO, you want to be a creative writer with any of the advertisement industry, you want to be a playwright, kya banna chahte ho? ये डिमार्केशन बेटा पहले आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए. बताओ क्रिएटिव राइटर फॉर व्हाट? फॉर द मीडिया फील्ड एंड फॉर द मीडिया में क्रिएटिव राइटिंग नहीं होती है. मीडिया में न्यूज राइटिंग होती है, न्यूज स्टोरीज लिखते हैं. क्रिएटिव राइटिंग का फील्ड एडवर्टीजमेंट के लिए होता है, जहां पे आप जिंगल्स बनाते हो. तो ये एक तरह का आपका क्या होता है, क्रिएटिव एस्पेक्ट इससे जुड़ा होता है. मीडिया में क्या होता है, सपोज करो कि यू हैव गॉन फॉर अ पर्टिकुलर न्यूज स्टोरी. ठीक है, सपोज करो कि राहुल गांधी इज अबाउट टू कम टू लखनऊ विद द इलेक्शनियरिंग प्रोसेस स्टार्टेड. राहुल गांधी फर्स्ट विजिट टू लखनऊ एंड ही इज अबाउट टू स्पीक बिफोर द पीपल हु आर फ्रॉम द डाउनट्रोडन क्लास. सपोज करो कि कोई ऐसे झुग्गी बस्ती में वो जाके वहां पे जाने वाला है और वो वहां पे एक परिवार के साथ आज खाना खाएगा. दैट मच ऑफ इंफॉर्मेशन यू विल ऑलवेज हैव रिसीव फ्रॉम द ऑफिस ऑफ द कांग्रेस. जो रिपोर्टर होते हैं उनको इतनी बातें बता दी जाती है. नाउ दिस इज एन इवेंट. क्या है ये इवेंट? तो आप उस पर एज अ रिपोर्टर जाते हो तो आप वो रिपोर्ट फाइल करोगे. तो दिस इज कॉल्ड रिपोर्ट राइटिंग, न्यूज राइटिंग. ये स्टोरी राइटिंग भी कुछ हद तक कही जा सकती है, लेकिन क्रिएटिव राइटिंग इज समथिंग डिफरेंट. अटली बटली डिलीशियस, ठीक है ना, अटली बटली डिलीशियस. ठीक है, ये जिसने कॉन्सेप्ट लगाया होगा, जिसने सोचा होगा, वो क्या है, एक तरह का क्रिएटिविटी था. इट्स अ पार्ट ऑफ द क्रिएटिव राइटिंग. आप जितना जिंगल्स देखते हो, पार्क एवेन्यू का देखते हो, आप रेमंस का देखते हो, आप किसी टॉफी के ऊपर देखते हो, उसका जो कीवर्ड्स होता है ना, तो वो क्या होता है, वो क्रिएटिव राइटिंग का एस्पेक्ट होता है. तो पहले जर्नलिज्म को जब आप ऑप्ट करते हो तो इस चीज को बेहतर जान लो कि एग्जैक्टली इन विच फील्ड यू वॉन्ट टू ग्रेजुअली इंप्रूव ऑन. ठीक है, इसलिए मैं तुमसे पूछा और से भी पूछूंगा कि जर्नलिज्म ज्वाइन करने का मतलब क्या है तुम्हारे लिए. ये मेरे लिए नहीं है, ये सर के लिए नहीं होगा, ये मैम के लिए नहीं होगा, ये तुम्हारे लिए होगा. क्योंकि एक बात जान लो, विद द 17 इयर्स हार्ड को 17 इयर्स इन्वॉल्वमेंट इन जर्नलिज्म, दैट टू विद टीवी चैनल्स एज वेल एज न्यूज़पेपर्स, इट्स माय पर्सनल एक्सपीरियंस that it's not a 9-to-5 job, my dear. It's not a 9-to-5 job. If you are going for a 9-to-5 job, you are not going to be in a condition where you can give something to the society or even to yourself. आज के डेट पे भी हम लोगों के ऑफिस जाने का टाइम बकायदे फिक्स रहता है कि बाय 10:30 बाय 11 o'clock यू हैव टू बी इन द मीटिंग, बट देर इज नो टाइम ऑफ एग्जिट फ्रॉम द ऑफिस. आज की डेट पे जबकि एबीपी से लेके हर जगह काम कर लेता है आदमी, द मोर यू विल आई मीन इंप्रूव अपॉन इन द डिपार्टमेंटल डिपार्टमेंट्स, उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर डालती जाएगी ऑर्गेनाइजेशन. हम लोगों का रूटीन जो रहता है, सुबह 7 बजे तक सारे पेपर्स साइट देख के 8 बजे के लिए तैयारी रहती है, कॉन कॉल होता है 1 घंटे, उसके बाद सारे न्यूज डिसीजन होते हैं, ये प्ले अप करना है, ये प्ले अप करना है, और उसके बाद फिर 11 बजे तक आपको ऑफिस में भी हाजिर रहना है. वहां पता चलता है आज ये करने जा रहे थे, अचानक दोपहर में कुछ हो गया, आपके प्लान चेंज हो जाते हैं, आपको चीजें अलग तरीके से लेके जानी. So it's not a 9-to-5 job. This mentality you have to shrug off. Shrug off from the day one. The moment you have entered into this premises and the day you will just move out from this premise.
You need to understand that you have made for a special profession. You are grooming yourself for a profession that is not liable for 9-to-5 job. It's basically an involvement that demands 24/7. Your high commitment is needed for this particular field. And that is why I'm asking you, all of you, to just fix your plan. If I have to be in category A, I have to be in category B, C, D, E. So that the things will not get missed up. And you have a clear-cut understanding about the facts, ki tumko karna kya hai. Those who have just started Aman with this institution, unke liye ye zyada zaruri hai. Zyada zaruri ye hai to know the facts about journalism itself. Reporting, anchoring, ya aap desk pe news writer banna chahte ho, angrezi mein likhna chahte ho, kya karna chahte ho, ye cheeze aapko jaanni hogi. What about you? Sir, actually I have got some writing skills, so I want to be a writer. Okay. Sir, I want to be a writer, like a news writer or a content writer for the industry. So content writer then again is a different profile. Content writer is basically for blogs, some of the digital areas, I suppose, they will have this content writing. Content writing is something different. So what exactly you want to be? Sir, actually I have seen that within the years that media, sir, somewhere or the other there has been favoritism or something kind of that. So that neutral aspect has been vanished from the media, from this industry, I guess. So, sir, there are some aspects that should be reflected towards the society so that they should know about it, but somewhere or the other they don't actually show it to the normal society or the people who should know about what is going on in the society or not. So, sir, there are some aspects that are... No, what you want to, Aman, do? My question is... Right? Yeah. I want to write for the content writing, like news writing or maybe blog writing. Okay. Yes, sir. So I'm interested in that. And I've got some writing skills as well. So I think I can improve myself in the writing skills? Yes. You want to be a content writer? Yes. Okay. So if I ask, just to know more about you, yes, if I ask, what sort of things basically excite you to write about? Like, there are people who write about relations. There are people who are more interested for politics. There are people who are more interested for economic journalism. Okay, so what are the topics that excite you to write about? So like economic journalism, sir, that economic growth, or you have said that economic... No, I haven't said it. No, you have. I want to ask you, okay, what particular topic excites you? Excites me to write? Yeah. Sir, basically politics, because being an Indian, everyone is interested in politics, right? So okay. Being an Indian or just comparing yourself with other Indians hardly matters. Your personal choice is personal choice. Yes, sir, personal. What he does not mean you should all have him follow me. Yes. The point of concern is that what excites you? The politics. Okay, politics. Okay, politics. So will you please tell me, any of you, what are the three more important headlines of today in politics? Have you gone through today's newspaper? Any of you? Please tell me, from Lucknow, what are the three important headlines today? Sir, first headline, sir, मैंने read किया था हिंदुस्तान newspaper. Sir, उससे पहले headline है कि जो UP में लोग आएंगे, उन्हें मतलब COVID test मतलब एकदम proper. I'm asking about the political headlines. I'm not talking about any headline. I'm talking about political headlines. What are the three important headlines today of Lucknow? Lucknow or say in India itself. Okay, you are interested with the politics. Yes. Tell me what is the party, name of the party, political party of Om Prakash Rajbhar. Om Prakash Rajbhar. Yeah. Any one of you. Sir,
नॉट टू शो, दिस इज नॉट टू शो, तुमको आईना दिखाना नहीं चाहता, मैं बताना चाहता हूं कि आप जिस चीज को शिद्दत से महसूस करो उसको करो, तब पता चलता है। ये कह देने से कि अदर्स आर इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स, आई डू वॉन्ट टू राइट इन पॉलिटिक्स, ये मतलब नहीं बनता है। आज मैं पूछा, कल को तुम रास्ते में जाओगे, कोई ऑटो वाले से तुम्हारी अगर बातचीत होती है तो उससे जब बात करोगे तब तुमको उसके पॉलिटिकल नॉलेज का अंदाजा लग जाएगा कि वो जमीनी लेवल पे कितना जानकारी रखता है। वहां पे तुम उसको कैसे समझा सकोगे, तुम कैसे उसको किसी तरह से परस्यू कर सकोगे, ये तुमको जरूरी है। और खुद को नॉलेज तो बढ़ाओगे तब तो जान पाओगे। तो कहने का मेरा ये मतलब है कि जो भी तुम लोगों ने सोचा है उसको, उसके लिए काम करना शुरू करोगे, कोई दिन आता नहीं है मेरे दोस्त, मैं तो यही जानता हूं। आज कहा तो मैं, रोहित सरदाना रात में मेरे साथ में व्हाट्सएप पे हम लोग बात कर रहे हैं, सुबह 8 बजे उसके देहांत की खबर आई, वाइफ से कंफर्म किया, घर पे हालत खराब। तो हर दिन तुम्हारे पास जो है ना वो आखिरी दिन है, इस तरह से जिंदगी को जीना सीखो। सबसे पहला दिमाग ये बना कि हर दिन अपने आप को इतना प्रिपेयर करके रखो कि वो तुम्हारी आखिरी आखिरी लम्हा है, आखिरी दिन है, और उसको जितने अच्छे से जी सको, ये सबसे पहले जिंदगी का मोटो बनाओ। और जिन चीजों के लिए तुम पर्सुएशन तुम्हारा है, द थिंग्स विच यू लाइक द मोस्ट फ्रॉम द कोर ऑफ योर हार्ट, बी प्रिपेयर्ड। आप बताओ, रिपोर्टिंग इन द एंकरिंग, यू आर इन द फर्स्ट ईयर, ओके, व्हाट्स योर नेम? शालिनी सिंह। And you have also from science background? Yes, sir. Okay. Reporting, you might have seen some reporters in the news industry or TV industry. So which reporter is you want to have and just add as your favorite? Anjana Om Kashyap is basically, she does more of anchoring. Sometimes she does special stories. So Anjana Om Kashyap, you like? Yes, sir. Okay. What about you? So what's your name? Meena Jha. Okay, first year. You are also from science background? No, sir. Then? Commerce background. And sir, 12th year, I have done 1 year. Catch is there? Media. So you are also in first year? Yes, sir. Okay. What about you? My name is Achal, I am interested in anchoring and reporting. Aap log? Sir, my name is Shani Rai. ये बहुत अच्छी बात है, ये गट्स होना चाहिए और ये क्लियर परसेप्शन होना चाहिए। अब आप स्कूल के बच्चे नहीं हो कि सर पूछ रहे हैं तो खड़ा होके पहले ऐसे खड़े हो गए उसके बाद जवाब दे रहे, नहीं, ये डायनेमिक सब्जेक्ट है, आपको अपने हिसाब से अपने एटीट्यूड से आपको रिपोर्टिंग, आपको बढ़िया एंकर बनना है तो फ्रॉम डे वन आपकी वो चीजों में झलकी आनी चाहिए। यस सर, क्योंकि ये क्लासरूम आपको वही चीज देता है और ये चीज आप सीखिए कि आपके मैनरिज्म में वो चीजें कैसे आएंगी। ये 3 दिन का वर्कशॉप उन्हीं चीजों के लिए होता है कि आप जो थ्योरी पढ़ते हैं, होता क्या है यूजुअली लड़के आजकल आते हैं उनको लगता क्या है कि यार क्लासरूम में पढ़ा रहा है टीचर, यार ऑल दीज थिंग्स आई एम बुलशिट, इट्स ऑफ नो यूज। सच्ची बता रहा हूँ, हम लोग भी जब रहते थे, हम लोग भी जब कॉलेज में थे ऐसे ही सोचते थे, लेकिन ये चीजें गलत है। क्लासरूम टीचिंग का अपना इंपॉर्टेंस होता है, दोज थिंग्स यू कैन कोरिलेट विद द प्रैक्टिकल नॉलेज एज वेल। और जब तक कोरिलेशन ऑफ द प्रैक्टिकल एज वेल एज द थ्योरी नहीं होगा, नोबडी कैन बी परफेक्ट। परफेक्ट तो खैर कोई भी नहीं होता है, हमारे पास से ये चीजें अच्छी लगती है, तुम्हारे पास से वो चीजें अलग लगती हैं, तो परफेक्शन एज पर कुछ नहीं होता है। लेकिन अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए जो जरूरी है वो आपको समझना पड़ेगा। मुझे अच्छा लगा कि तुम्हारा बहुत क्लियर कट परसेप्शन है। व्हाट अबाउट यू?
क्रिएटिव राइटिंग फॉर एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री। दो तीन ऐसा नाम बताओ कोई भी क्रिएटिव राइटर या एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री में हो, जो नामी हो, जिसको तुमने कभी देखा हो, सुना हो। अच्छा, और फेविकॉल का जोड़ जो मेरे जैसा मुच्छा रखा था वो आदमी तुमको नहीं पसंद है, मालूम है उसका नाम? तुम्हारे फैकल्टी बताएंगे उनका नाम क्या है। पीयूष पांडे, इंडियन एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री का डॉन कहलाता है। उसी तरह प्रहलाद कक्कर, ये सब लोग जो हैं एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री के एक से एक नामी धुरंधर लोग हैं। सुहेल सेठ, जिसको तुम पहले बहुत ज्यादा देखा करती थी, सुहेल सेठ जो टाइम्स नाउ में अक्सर इस पे गेस्ट एज अ गेस्ट आते हैं, सुहेल सेठ। उसी तरह से अंग्रेजी में सलमान रजदी, ही स्टार्टेड हिज करियर एज अ कंटेंट राइटर, क्रिएटिव राइटर फॉर वन ऑफ द टॉप मोस्ट एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री, और वहीं से उसने शुरू किया। तो ये चीजें जानो, उनको पढ़ो और अच्छा होगा तुम्हारे लिए। व्हाट अबाउट यू? फर्स्ट ईयर, ओके, anchoring and reporting. What would you? Sir, I want to become a counselor. Counselor? Yes. Very good. I want to become a RJ. RJ. That means we have got up one resource artist in your class. जब मूड खराब होगा तो हम लोग उसको यूज करेंगे, है ना? हाँ? ठीक है, ठीक है। इधर से अपने बारे में बताओ जल्दी जल्दी। तुमको तो जानता हूँ मैं। Reporter. And which particular Amin field excites you as a reporting? मत सवाल नहीं पूछना, ऐसे ही बोल दो। बोलो। Reporting कुछ भी, कुछ भी। अच्छा, आप? अर्शिता सिंह, मेरा basic interest reporting और anchoring में है। अच्छा। Sir, अभी फिलहाल हम मतलब अभी पूरी degree PhD तक पढ़ना चाहते हैं। अच्छा, ठीक है। आप? Good morning sir, मेरा नाम शिवानी है। अच्छा, वीडियो एडिटिंग, ठीक है। आपके बारे में? माय नेम इज यशनी, सब मेनली मेरा जो है इंटरेस्टिंग हुआ है ट्रैवलिंग ब्लॉगिंग। वेरी गुड, वेरी गुड। कहीं घूमे इधर? सब मेनली मेरा इंडिया 60-70% में ट्रैवल कर चुका कर चुके हो? यस सर। नॉर्थ ईस्ट में सब ब्लॉग्स ही बना करते हैं। नॉर्थ ईस्ट सर? नॉर्थ ईस्ट हो चुका है। कहाँ कहाँ गए? सर मेनली मेरा ऊपर का जितना नॉर्थ का पोर्शन था उसमें ले को छोड़ जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, पटियाला, श्रीनगर, मनाली। तुम्हारे पास वीडियोस हैं उसके? सर मेनली जो फोन है। मैं तो तुमको हेल्प कर देता अगर वीडियोस रहता। अभी हाल फिलहाल कहाँ गए हो तुम? सर लास्ट टाइम नैनीताल। नैनीताल का तो उतना, नैनीताल में कुछ ऐसा चीज़ जो मतलब जनरल पब्लिक नहीं जानती हो वैसा कुछ कहीं घूमे हो? सर महाबलेश्वर, वो मुक्तेश्वर के थोड़ा सा आगे जाके छोटा सा टेम्पल है, बहुत क्रिएटिव टेम्पल, और एक जो नैनी पीक में जाए तो नैनी पीक। नहीं तो व्हाट अबाउट द स्पेशलिटी अबाउट दिस पर्टिकुलर टेम्पल? स्पेशलिटी बहुत ही एक चीज़ है कि जो वहाँ का शिव जी का जो क्या कहते हैं शिवलिंग जो रखा है, तो शिवलिंग इतनी मान्यता है कि बोला जाता है कि अगर वहाँ पर जो भी चीज़ मांगो वो पूर्ण होती है। लेकिन उसके बारे में जो पब्लिक है वो केवल उस गाँव वालों को पता है, बाहर के लोगों को नहीं पता उसके बारे में। अच्छा, ऐसा कुछ मतलब ऐसा कुछ नहीं है जो दिखता हो, जैसे ज्वालाहेड़ी में वो सात दीपक जलते रहते हैं, ठीक है, लोगों ने बहुत कोशिश कर लिया कि CH4 निकल ले आए या कुछ हो, वो कुछ नहीं पता चला वहाँ पे, उसका वो 100 साल तक नहीं पता कर पाए हैं, ठीक है, तो वैसा कुछ नहीं है? वैसा कुछ नहीं। अच्छा सर, मेरा नाम अनुराग तिवारी है और सर मैं ट्रैवल ब्लॉगर। भंडारा क्यों बात है? वो अच्छा लग रहा है इसलिए बोल रहा हूँ। बताओ सर, जो आने का सर उद्देश्य है पत्रकारिता में, सर रिपोर्टिंग करना बहुत पसंद है, और सर बेसिकली सर मैं एक ट्रैवल राइडर और सर मैं ब्लॉगर भी हूँ। अभी तक सर मैंने पूरे अपने सर अभी तक के कैरियर में अपनी बाइक से 5,000 किलोमीटर तक की यात्रा करी। सो नाइस, सो एक्साइटिंग। सर 3 दिन पहले प्लीज क्लैप। 3 दिन पहले सर उत्तर प्रदेश
बिजनेस के दो बड़े मंडल देवी पाटन डिवीजन और फैजाबाद डिवीजन को कवर करके अपनी बाइक से सर परसों रात में ही लखनऊ पहुंचा। अरे वाह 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 वाह, तो वहाँ कुछ तुमने किया अपना वीडियोस रखे हैं? सर मेरा सर एक प्रॉपर से यूट्यूब चैनल है। हाँ। सर उसमें मैं डॉक्यूमेंट्री फॉर्म में और सर राइडिंग फॉर्म में और सर जो और ब्लॉग्स हैं सर बनाता हूँ। सर मैंने वहाँ पर जो देवी पाटन डिवीजन में जो भी सर वहाँ के जो किसान हैं सर उनका जो जीवन है सर वो सुबह उठ के मैंने उनका शूट किया था। अच्छा। और सर उसकी डॉक्यूमेंट्री सर बहुत जल्द आने वाली है। अच्छा। और सर अयोध्या में सर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है सर। हाँ। जिसका नाम सर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, तो सर मैंने उसको अभी मैंने देखा क्योंकि सर वहाँ पे जो सर एयर अथॉरिटीज ऑफ इंडिया है उन्होंने अपना पिलर गाड़ दिया है और वहाँ पे सर क्या माहौल है सर उसको भी जानने का प्रयास किया। मुझे अपना दिखाना, ये जो बनाए हो मुझे दिखाना, कल या शाम में जब तुमको मौका लगे मुझे या तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना या मुझे दिखाना। बैठो बैठो। सुधांशु चौहान है, मुझे बेसिकली वीडियो एडिटिंग में सर इंटरेस्ट। अच्छा, वीडियो एडिटिंग में, वाह बहुत बढ़िया। सर मेरा नाम आकांक्षा निगम है, ऐसे ही मेरा इंटरेस्ट स्क्रिप्ट राइटिंग में है और थोड़ा बहुत आई एम रेडी टू फ्लाइंग टुवर्ड्स एंकरिंग, बट इवेंचुअली आई वांट टू गेट इनटू एकेडमिक्स। इवेंचुअली गेट इनटू एकेडमिक्स। एकेडमिक्स, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, तुम लगती भी हो टीचर जैसी। हां तुम बताओ। थैंक्स सर, माय नेम इज अंजिका पांडे एंड आई वांट टू ऑप्ट फॉर पब्लिक रिलेशंस। पब्लिक रिलेशंस, वेरी गुड वेरी गुड। सो मेरा नाम वंदिका अवस्थी है, बीजीएमसी थर्ड ईयर से, और सर ऐसे तो हमें एंकरिंग करना है पर हम चाहते हैं कि मीडिया में जितने भी करियर मतलब जैसे कि राइटिंग है और ये सब, तो उसमें उसकी भी स्किल्स हो हर चीज में थोड़ा थोड़ा आना चाहिए। अच्छा, तो बेसिकली करना क्या है तुम्हें सर वो मैं जानना चाहता हूँ। मेन तो है कि एंकरिंग पे फोकस है। अच्छा, पर ये भी है कि साथ साथ हमें हर चीज के बारे में पता होना चाहिए, क्रिएटिव राइटिंग भी कर सके एडवर्टाइजमेंट के लिए भी। नहीं पर अब जाके फोकस करो ना कि मतलब लिखना है, पढ़ना है, क्या कराना है, पढ़ाना है, अब जाके फोकस करो क्योंकि जब तक एक जगह पे फोकस नहीं करोगे फिर सारा स्ट्रेंथ इधर उधर हो जाएगा, बिखर जाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ। आप आपने आवाज कहीं दी है? नहीं सर, अभी प्रैक्टिस करती हूँ। अच्छा। यहाँ पे एक असाइनमेंट भी किया और अभी प्रैक्टिस करती हूँ और रोज में जो वॉइस ओवर आर्टिस्ट है नीलेश मिश्रा उनको सुनती हूँ। अच्छा। और मतलब उनसे चीज़ें सीखती हूँ उनको सुन सुनने पर। अच्छा, भारत एक विकासशील देश है और यहाँ संसाधनों की कोई कमी नहीं है, बोलो तो। सर ओके, भारत एक विकासशील देश है, यहाँ संसाधनों की कोई कमी नहीं है। ठीक है, तुम तो मेरे से बहुत अच्छा बोलती हो। तो तुम बेहतर बन सकती हो। जो सौ और शौ अच्छा से बोल लिया वो समझ लो कि बढ़िया बढ़िया बनाएगा वॉइस। हाँ, आधा से अधिक सबको पता चल जाएगा। हाँ, जब मैं भी कभी वॉइस ओवर करता हूँ तो मेरे भी वो इतना ज्यादा दिमाग में हावी रहता हो गलती हो जाता है, और जब तक नॉर्मल वो नहीं होगा, आदत में नहीं होगा, तब तक मुश्किल है। शौ और सौ विकासशील, जब बोलोगे तब अपने पता चल जाएगा। बताओ अपने बारे में बताओ। सर मेरा नाम शुभी सिंह है और मुझे वीडियो एडिटिंग और फोटोग्राफी। अच्छा, वीडियो एडिटिंग, तो किस इस पे परफॉर्मेंस फॉर्मेट पे तुम लोग यहाँ पे काम करती हो? अच्छा, अभी तो तुम लोग इस पे करती हो सर। कौन से? हाँ तो डिजिटल में जान लो, डिजिटल में जितनी वैकेंसी रहती है उसमें मोस्टली अडोब प्रीमियर का भी यूज कराते हैं वो लोग, इसलिए ठीक से सीखो, बढ़िया से सीखो, काम करेगा। तुम? सर मेरा नाम अपर्शिखा सिंह है, सर मुझे आरजे बनना है। आरजे बनना है, ठीक है। आप? मेरा नाम संस्कृति है। नाम बहुत अच्छा है, संस्कृति भी है। हाँ बताओ। अच्छा, एंकरिंग। देखो तीन चार चीजें बहुत क्लियर है, ये समय अब मतलब ऑलमोस्ट व्हेन यू आर अबाउट टू walk out of from this premise, I'm talking about this basically tools. You need to just get into any sort of job, aisa karke ab nahi chalega.
जैसे होता है ना कि कहीं भी घुस जाना है यार, कुछ भी कर लेंगे, अब नहीं चलने वाला है। ये था कुछ समय पहले तक था कि लोग तुमको आगे बढ़ा दिया करते थे। अब जो इंडस्ट्री के तेवर है ना, उसमें क्या है कि तुम्हारे जैसे तुमसे छोटे, पता चला कि सेकंड्स में यूं यूं करके बहुत चीज कर देता है। तो वो चैलेंजेस को मीट करने के लिए स्पेसिफिकेशन जो है वो बहुत जरूरी है। इसलिए मैं बार बार तुम लोगों से कहता रहता हूं, इसमें दो कुछ लिखने का है। इसलिए मैं सबसे पहले आज जो हम लोग बात करेंगे, तो एक ओवरऑल मीडिया के बारे में तुम्हारा जो परसेप्शन है कि मीडिया होता क्या है, मीडिया यहां से निकलने के बाद तुम करोगे क्या, कहां अपॉर्चुनिटी के लिए नॉक करोगे, ये सबसे पहले जानना जरूरी है। ठीक है कि मीडिया, तो ठीक है मीडिया सर तुमको पढ़ा रहे हैं, मास कम्युनिकेशन पढ़ा रहे हैं, सर तुमको बता भी रहे हैं कि ये चीजें हैं, ये चीजें हैं, ये जगह पे तुम जा सकते हो, यहां पे पढ़ सकते हो, तो उसके बाद फिर क्या है ना। तो अगर तुम्हारे पास फ्रॉम द वेरी बिगनिंग इफ यू कम टू नो अबाउट दिस एनालिसिस कि या दीज आर द एरियाज वेयर आई कैन परस्यू माय करियर, देन ओनली यू विल फाइंड इट वेरी इजी टू गेट इनटू एनी सॉर्ट ऑफ प्रोफेशनल फील्ड। क्योंकि whenever you will just place your CV with any of the HR department of any organization, they usually go for the specification. एक उनका performer होता है जहाँ पे अगर वो meet तुम करती होगी तब तुमको they will call you for the interview, या फिर तुम्हारे जान पहचान हो जो तुमको उस तरह से freshers के लिए कहीं बुलाता।